गाइस खाना आ चुका है हमारा, देखिए। छाछ प्लेट छाछ लोगे क्या? आज आ रही है भाई, वैसे मूविंग कर रहा हूं तो मैं भाई ठीक है, लेंगे ठीक है। रोटी आ चुकी है भाई। अभी डालो मामे तो हेलो गाइस, ओके गाइस। गाइस रात हो गई है और अभी हम जो है गुजराती होटल पर रुके हैं, होटल अपोलो प्यूरी वेज पर। तो गाइस देखिए, इन होटलों पर टॉयलेट वगैरह की सुविधा बहुत ही अच्छी होती है, ये देख सकते हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह पैखाने के लिए, टॉयलेट बाथरूम के लिए बहुत ही अच्छा सिस्टम बना रखा है। और ये देखिए कितनी साफ़ सफाई होती है इन होटलों पर। गाइस देखिए कितनी बड़ी पार्किंग है, हमने गाड़ी उधर साइड में लगा दी है, देखिए वो खड़ी हमारी गाड़ियाँ, ये देखो दोनों गाड़ियाँ हमारी खड़ी हुई है इधर। तो गाइस अभी बॉर्डर से थोड़ा ही पहले हैं। नंबर कहा के भेजे तो गाइस आ गए हम होटल पे, तो अभी खाना खा लेते हैं गुजराती होटल पे। ये यार बात से 27 वाली से सारा सामान रखते हैं। हां भाई, मैं तो भूल आ रही है मुझे यार। साफ़ सुथरा देखो कितनी सफाई है इधर, बहुत ही साफ़ सुथरा है। कल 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 देखिए हमने बात ये फोरम की वीडियो करा दी थी, वही तो डाल दिया का यार, तो मलाजी करते हुए अब मुस्लिम लोग यार देखिए गाइस कितना साफ़ सुथरा है ये होटल, बनाए के अब आप डाल दे दो, यूट्यूब पे डाल दे दे, साफ़ सुथरा है। पापड़ पड़वा लेते हैं गाइस। नहीं आ रही आप गली की, सुनो गली की पहले तो एंट्री हमें आई होते वाला नहीं, गली में लगी थी, चेक कर। तो गाइस खाना आ चुका है हमारा, देखिए। छाछ प्लेट छाछ लोगे क्या? आज आ रही है भाई, वैसे मूविंग कर रहा हूं तो मैं भाई ठीक है, लेंगे ठीक है। रोटी आ चुकी है भाई। अभी डालो मामे तो टाइम लगेगा। तो भाई बात तो चलने ही ना है ना, तो भाव तो कछु नहीं होने, तुम्हारे बात में जो बेकार है, तुम्हारे नंबर नहीं आउट, तुम्हारे नहीं आउट कछु और तुम्हारे नहीं आया भाई। करते हैं भाई, घर पहुँचो, खाना खा के फिर बात कर रहे थे आपको। हैं कहाँ हो? मतलब खाना खाने तो बिल लगा रहे थे। अब तो काट दो, कुछ बचे हो क्या? रोटी खाइए, चलो लो। अचार ले लो।
कितनी बढ़िया होती है। बढ़िया डबल चीज है, खराब का चीज नहीं। साबुत मूंग है ना, मज़ा आ गया। आँखों में लग रहा है ना, मसाला दे रहा था, आँखों में लग रहा था। भाई पंखा बंद करवा देना, मसाला बना है यार। ये भी कौन सा अरे उसको करो गौड़ करी जाए, गौड़ नो भेगो करी जाए तो उसको करो। रोटी लगी उसको। हाँ पहले दो एक ले आओ, दो ले आओ। बस हो गई है।